डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। यार पप्पा तू का करा था? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ का यार हमारे पीछे कहाँ से आई? अरे तू यहाँ आओ, यहाँ आओ। यहाँ नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम रहे तो शांत रहा करो। अरे अंदर लगा दूसरे। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। का बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। अरे ऊपर आ, कहाँ चढ़ गए हो यार? दिन से बहुरान हो तू। खसिया होएगा। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। अंदर घुस रहो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आओ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आप बैठो, आप बैठो। एकदम से यार का पौरान में एकदम से आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। माफ कह के लेटो लेटो लेट हो यार तुम यार। यार अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। कहाँ है? अरे वो कार पे है यार। मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार वहाँ कहाँ करा? अरे यार बप्पा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा? कहाँ लेके जाते हैं हम लोग? अरे बाबा उतार रहे हैं बुढ़वा।